हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे 1 2 3 काउंटिंग। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें हम आप लोग को 1 2 3 लिखना सिखाएंगे और आप लोगों को 1 से लेकर 20 तक काउंटिंग पढ़ना भी सिखाएंगे। तो आइए जानते हैं कलर नेम। येलो कलर, येलो कलर। रेड कलर, रेड कलर। ग्रीन कलर, ग्रीन कलर। ब्लैक कलर, ब्लैक कलर। ब्राउन कलर, ब्राउन कलर। ब्लू कलर, ब्लू कलर। तो आइए बच्चे लोग लिखना शुरू करते हैं। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। येलो कलर 1 1। येलो कलर 2 2। रेड कलर 3 3। ग्रीन कलर 4 4। ग्रीन कलर 5 5। रेड कलर 6 6। ब्लैक कलर 7 7। ग्रीन कलर 8 8। ब्राउन कलर 9 9। ग्रीन कलर 1 0 10। येलो कलर 11 1 1 11। ब्लू कलर 12 1 2 12। तो आइए बच्चों इसे हम पढ़ना सीखते हैं। तो आप लोग भी हमारे साथ बोलिएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। तो मेरे प्यारे बच्चे लोग, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कि आपको हमारी ABCD वाली वीडियो मिलती रहे। तब तक के लिए बाय।